वेलकम बैक टू माय चैनल होम ब्यूटी गुरु। मौसम चेंज होने की वजह से गले में खराश होना एक आम समस्या है और आज मैं इसी समस्या का हल लेकर आई हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी मुनक्के की गटागट बनाना, जिसको खाने से गले की खराश कुछ हद तक कम हो जाती है। तो ज़्यादा बात ना करते हुए हम शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। मुनक्का गटागट बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम मुनक्का ली है। सबसे पहले हम इसके बीज निकाल लेंगे। मुनक्का के बेनिफिट कौन नहीं जानता। मुनक्का एक आयुर्वेद औषधि है। इसमें भरपूर फाइबर पाया जाता है। इसकी प्रकृति गर्म होती है। इसके साथ ही इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जो आंखों के लिए भी अच्छा होता है। मुनक्के में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इसे खाने से गले की खराश, खुश्की दूर होती है। इस तरह हम एक एक करके इसके सभी बीज निकाल लेंगे। मुनक्के में मौजूद आयरन और साथ में ही बी कॉम्प्लेक्स विटामिन एनीमिया में भी मददगार होते हैं। सर्दी जुकाम होने पर रात में सोने से पहले दूध में 2-4 मुनक्के उबालकर सेवन करेंगे तो राहत महसूस होगी। ये बॉडी की रोग प्रतिरोध क्षमता को भी बढ़ाता है। इसके बेनिफिट की लिस्ट लंबी है, इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगी। इस तरह मैंने सभी मुनक्का के बीज निकाल लिए हैं और मैंने ली है ब्लैक पेपर या काली मिर्च। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो इन्फेक्शन से बचाते हैं। और ये है सौंफ। सौंफ से पाचन शक्ति मजबूत होती है। और ये है मिश्री। मिश्री को यदि धीरे धीरे मुंह में कैंडी की तरह सेवन किया जाए तो सीने की जकड़न में राहत मिलती है। अब हम इन्हें पीस लेंगे। सबसे पहले हम मुनक्का को ग्राइंडर कर लेंगे। इस तरह मैंने मुनक्का को पीस लिया है। अब मुनक्का में मैंने डाली है 2 टीस्पून सौंफ, 1 टीस्पून मिश्री या शुगर कैंडी और ½ टीस्पून मैंने डाली है काली मिर्च या ब्लैक पेपर। और इन्हें अच्छी तरह मिलाकर हम एक डो बना लेंगे। अब हम एक प्लेट में मिश्री का पाउडर लेंगे और मुनक्का का जो हमने डो बनाया था उसकी छोटी छोटी गोलियां बनाकर हम बुरादे में लपेट लेंगे। इस तरह हम एक एक करके मुनक्का की सभी गटागट बना लेंगे।
लीजिए, रेडी है हमारी मुनक्का गटागट। इसे खाइए और अपने गले की खराश को कम कीजिए। आप मेरी वीडियो को देखते तो हैं लेकिन उसे लाइक सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। कीप स्माइलिंग एंड स्टे हेल्थी।